गाइस, अप्पो का एक नेक बैंड आया है बनने को हमारे पास। ये ऑन नहीं हो रहा है। कस्टमर का कहना है ये ऑन नहीं हो रहा है। ओरिजिनल में है, ये कॉपीराइट नहीं है। इसको आप खोल के दिखाएंगे आपको। ये वायर यहाँ से टूट गया है, क्रैक हो गया है यहाँ से। ये ऑन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड की वजह से होता है। ऐसे ये ऑफ हो जाता है, ऐसे करने पे ऑन हो जाता है। इसको बनाएंगे। तो हमने इसको निकाल लिया है। इसमें मैग्नेट लगा हुआ है अंदर, दिख रहा होगा आपको। ये मैग्नेट अंदर है, सिल्वर टाइप का, यही चिपकता है इस पर। तो फाइनली गाइस हमने पैक कर दिया इसको। यहाँ से टूटा हुआ था, इसको हमने खोला था, तो पैक हो गया, ऑन भी हो गया ये। देख रहा होगा आपको, ये ऑन हो गया, पेयरिंग में। गाइस आपको दिख रहा होगा यहाँ पे तार छूटा हुआ है, और उसके बाद इससे ऑन ऑफ चीज़ से होता है, उसकी ऐसी आपको दिख रही होगी, इसमें अंदर लगी हुई है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। रात का टाइम में दिख नहीं रहा है। इसमें बहुत ज़्यादा वायर होते हैं, यहीं से स्विचिंग का काम करता है, ऑन ऑफ। इसमें कुछ नहीं होता ये वाले में। इसमें मैग्नेट होता है और साउंड होता है। इसमें साउंड भी होता है और मैग्नेटिक फील्ड द्वारा एक सिस्टम लगा होता है, इसमें स्विचिंग का काम करता है। ऐसे चिपकाने पे ऑन और हटा देने पे ऑन हो जाता है, और चिपकाने पे ऑफ हो जाता है। ये वाटर प्रूफ था, हमने इसको खोल दिया है। ये सी टाइप में है, सी टाइप में है। ये अप्पो का ओरिजिनल है। इसको बनाएंगे, आपको दिखाएंगे चला के। सो गाइस, कंप्लीट हो चुका है सब, देख रहे होंगे। अभी इसके हटाने से ऑन हो जाएगा। ये आप हटाएंगे, ये जैसे ही हटेगा, यहाँ देखिए ब्लिंक करने लगी लाइट। ये कनेक्ट हो गया है। जैसे ही आप इसको आपस में टच करेंगे, ये डिस्कनेक्ट हो जाएगा। डिस्कनेक्ट हो गया, और इसको दूर करेंगे, ग्रीन लाइट जल गई और ये कनेक्ट हो गया। ऐसी वीडियो देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।